सो गाइस, आज हम जा रहे हैं पतोरा डैम और आज हम वहाँ का जो व्यू है आपको लाइव दिखाएंगे। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों, यह है पटोरा डैम का नज़ारा, जहाँ पर पानी को स्टोर करके रखा गया है। वो जो आप दृश्य देख रहे हैं, वहाँ से पानी को सप्लाई किया जाता है।
तो दोस्तों अब हम जा रहे हैं गोधस वाटरफॉल। अब वहीं जाकर पता चलेगा कि वहाँ का नज़ारा कैसा है। दोस्तों अगर आप भी गोधस जाना चाहते हैं, आप हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जिससे कि हम आपको लोकेशन दे सकें। व्हाट्सएप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सो फाइनली हम पहुंच चुके हैं गोधस। वो है वाटरफॉल। आप यहाँ से देख सकते हैं वो नज़ारा कैसा है। इस वाटरफॉल की झरने के नीचे कई लोग स्नान भी करते हैं और इसका आनंद लेते हैं। दोस्तों वैसे मैं भी यहाँ पहली बार गया था। मुझे ये दृश्य देखकर काफ़ी अच्छा लगा। ये पानी काफ़ी ऊंचाई से गिरती है। अब हम इस झरने के ऊपर यानी कि टॉप में आ चुके हैं। यहाँ का नज़ारा कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। अब हम जा रहे हैं वाटरफॉल के नज़दीक ताकि इसको हम करीब से देख सकें। तो दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।